सब देवता हथिया के सूर मन के बताना सब देवता में पहले बोला सुमिरना मन के बताना सब देवता में पहले बोला सुमिरना सब देवता में पहले बोला सुमिरना मोसके हलवाए बाबा उठाएगा सिर हाथ मीठे मीठे तालियों के साथ। अच्छा मम्मी तो मम्मी आप हुआ ना बच्चे मम्मी आप हुए एक बार आप किससे सफल करना था भगवान कसम इतना बढ़िया व्यवस्था भाई साहब इतना बड़े सब कंप्यूटर खर्चे क्यों कम से कम ही वारी बनाता है। हाँ कौन भी कर्म कर्म पहले यहाँ पर कुछ ना कुछ रख जाता कि नाम माई रख जाता है ना। क्या बात है आइए कहना क्या है हथिया के सब देवता में पहले क्या बात है हमारे बीच में बहुत ही प्यारा सा आशीर्वाद आया हुआ है। जो बच्चे की माँ है उनके तरफ से प्रभु जी के चरणों में 101 रुपये का आशीर्वाद आया हुआ है। एक बार मम्मी से एक बार जोरदार ताली हो जाए एक बार जोरदार ताली हो जाए। आइए कहना क्या है हो